फैक्ट नंबर 1, गाइज आप लोगों ने किसी मूवी या किसी वीडियो में देखा होगा कि सूरज जलता हुआ दिख रहा है, उससे कुछ अजीब सी साउंड निकलती है जो सूर्य से निकलने वाली लवा के साथ भी निकलती है। लेकिन गाइज मैं आपको बता दूं, अंतरिक्ष में यानी कि स्पेस में हवा नहीं होती है, जिसके कारण वहां कोई भी साउंड सुना नहीं जा सकता है। इट मीन्स स्पेस में साउंड नहीं है। लेकिन गाइज यदि हम स्पेस को हवा से भर दे, पूरे स्पेस को हवा से फुल कर दे, तो सूर्य से जो निकलने वाली फ्लेम होती है, यानी कि सूर्य से निकलने वाली फ्लेम, वह फ्लेम करीब 125 डेसिबल तक का साउंड प्रोड्यूस करेगी, जो करीब 10,000 करोड़ किलोमीटर तक सुनाई देगी, वो भी पूरे जोरों से। जो यदि रियल में होता तो हम लोग को यहाँ अर्थ पर एक डीजे जितनी साउंड सुनाई देती। गाइज आज टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि इंसानों को अर्थ ही नहीं बल्कि मून पर भी पहुंचना आसान हो गया है। यह सब साइंस की ही तरक्की है, साइंस की ही देन है। गाइज जब भी हम लोग को स्पेस में जाना होता है तो हम लोग रॉकेट का यूज करते हैं, लेकिन गाइज हम लोग स्पेस यानी कि अंतरिक्ष में जाने के लिए एरोप्लेन का भी यूज ले सकते थे। लेकिन एरोप्लेन का यूज क्यों नहीं होता है अंतरिक्ष में जाने के लिए? चलिए मैं आपको बताता हूँ। गाइज एरोप्लेन को उड़ने के लिए फ्यूल के साथ साथ ऑक्सीजन की भी जरूरत होती है, और गाइज स्पेस यानी कि अंतरिक्ष में ऑक्सीजन नहीं होती है। इसीलिए स्पेस यानी कि अंतरिक्ष में जाने के लिए हम लोग एरोप्लेन का यूज नहीं करते हैं, उसके लिए रॉकेट का यूज करते हैं, जिसमें ऑक्सीजन की कई सारी सिलेंडर एक सिस्टमैटिक वे में लगाई गई होती है।